हेलो दोस्तों, एक तरफ है बाकी हनमा। इसके पास कोई सुपर पावर नहीं है, लेकिन इसका डीमन बैक इसे ऑलमोस्ट मॉन्स्टर लेवल फाइटर बना देता है। इसकी स्पीड और पंचेस बुलेट जैसे फास्ट हैं और इसने डेंजरस ओपोनेंट्स को भी हरा दिया है। और दूसरी तरफ है चेनसॉ मैन। इसके अंदर है पोचिता की डेडली डेविल पावर्स। वो अपने रेजर शार्प चेनसॉ से एनिमीज को चीर सकता है और खून पीकर खुद को हील भी कर लेता है। अगर इन दोनों की फाइट हुई तो कौन जिंदा बचेगा? एक तरफ है एक्सट्रीम ह्यूमन स्ट्रेंथ और दूसरी तरफ इमॉर्टल डेविल पावर्स। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है इस खौफनाक बैटल में कौन जीतेगा, बाकी हानमा या चेनसॉ मैन? कमेंट्स में जरूर बताओ और ऐसी एपिक एनिमे बैटल्स के लिए सब्सक्राइब करो।